जाइए दोस्तों, गौर करते हैं इस आकाश स्टूडियो चैनल के माध्यम से और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में जो बेल आइकन उसका बटन ज़रूर दबाएं और शेयर और लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं कैसा है हमारे भैया। ये एक हाय हाय रे मजबूरी, मेरी भैंस भी आए गई पूरी, मेरा पड़ा सतुआ नहीं खावे, तेरी पड़िया के पीछे मेरा पड़ा भजा चल जावे, फिर बाद में पड़ा बोले फिर ओ की अम्मा बुलावे, दूध पे जा मेरो तू घात ना चबावे, अबे तेरी बाली उमरिया तू घास कहाँ से खावे, पड़िया के पीछे तू भागे, मैं समझ गई तुझको तू प्यार करने को जावे। फिर बोले